जी आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेके आया हूँ जो आपकी सेहत बदल के रख देगी। जो चल फिर नहीं सकते, बिस्तर पर लगे हैं, वो मरीज़ भी दौड़ने लगेंगे। आप जितना मर्ज़ी खा लें, आप इस कहवे को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और खाने के 1 घंटे के बाद आपने सिर्फ 1 कप ये कहवा पी लेना है। फिर आप देखिएगा कि आपको कितना बड़ा रिलीफ मिलता है। इसे पीने से मोटापे की शिकायत ख़त्म हो जाएगी और कब्ज़ का मसला हल होगा। जिन लोगों को हड्डियों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, उनके लिए ये कहवा आज एक नायाब तोहफा है। लोगों को खट्टी डकारें आती हैं, उनके लिए भी ये कहवा बहुत मुफीद है। इसे बनाने का क्या तरीका है और उसमें क्या चीज़ कितनी डलनी है, ये सबसे अहम है। आपने शुरू से लेकर आखिर तक मेरी वीडियो को वॉच करते हुए ये कहवा आपने बनाना है। आज आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। आइए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दुरूदो सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं हूं तारिक जावेद, आप देख रहे हैं दादा तारिक रेसिपी। चूल्हे की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और आंच को मीडियम रखा है। ऊपर सॉस पैन चढ़ा लिया है। अब इसमें 3 गिलास पानी डालूंगा। ये 3 गिलास मैंने पानी डाल दिए हैं जी। 3 गिलास पानी डालने के बाद पानी को उबाल आना शुरू हो गया है और जैसे ही पहला उबाल आए आपने 3 अदद ये छोटी इलायची है, इनके मैंने मुंह खोल दिए, ये डाल दूंगा। और ये 1.5 खाने के चम्मच ये अदरक है, इसे मैंने जूलियन कटिंग लंबाई के रुख काट लिए, ये डाल देंगे। अदरक आप इस्तेमाल करें, अदरक जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जिस्म में गर्मी पैदा करता है और ख़ुराक को हज़म करने में बहुत मदद करता है। हर तरह की कब्ज़ को रफ़ा करता है। नज़ला, ज़ुकाम, दमा, बलगम और खांसी के लिए ये एक नायाब तोहफ़ा है। सिर्फ 5 मिनट में ये आज मैं आपको ये कहवे की रेसिपी दूंगा और आपने खाने के 1 घंटे के बाद आपने ये 1 कप पी लेना है और पूरे जिस्म में ये सुख और चैन पैदा कर देने वाला ये कहवा होगा। और मुरगन ग़िज़ाएं से जो होने वाली बदहज़मी है उसको ये कहवा ख़त्म करेगा। यरकान और बवासीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। मैदा और आंतों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जो अंतड़ियों की सोजिश है उसके लिए ये नायाब तोहफ़ा है। गला ख़राब, सर दर्द और हर किस्म की खांसी मिनटों में ख़त्म करेगा ये आज का कहवा। अब ये मैंने 1 टेबल स्पून ये सौंफ ली है और सौंफ आपने जब भी लेनी है ये थोड़ी सी ग्रीन कलर की लेनी है। ये देसी सौंफ है, ये डाल दूंगा। और सौंफ नज़र के लिए, दिमाग की कमज़ोरी के लिए, बदहज़मी के लिए, गैस के लिए बहुत नायाब चीज़ है और पेट दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जिगर की सोजिश के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और ये ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है और सांस को खुशगवार बनाता है और जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आज मैं आपको 2 कप कहवे की रेसिपी देने वाला हूँ। मैंने 3 कप इसमें पानी डाला था और आपने इसे इतना पकाना है कि ये पक के सिर्फ 2 कप ये रह जाए। अब 1 खाने का चम्मच ये सफ़ेद ज़ीरा ये डाल दें। ज़ीरे के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। मैदे की गैस को ख़त्म करता है और इसमें आयरन और प्रोटीन बहुत वाफर मिकदार में पाया जाता है और ये हर किस्म के कैंसर से महफूज रखता है ज़ीरा। और इसके इस्तेमाल से नींद बड़ी पुरसकून आती है। ज़ीरा इस्तेमाल करने से गुर्दे बेहतर तरीके से काम करते हैं और मदाफ़ती निज़ाम को बहुत बेहतर बनाता है। ज़ीरे के इस्तेमाल से जो फासद मादे जमा हो जाते हैं उससे ये फासद मादों को ये रफ़ा करता है। अब मैंने 2 टुकड़े दारचीनी के लिए ये डाल दूंगा। दारचीनी के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, दमे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और असाबी तनाव को कम करता है और ब्लड प्रेशर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दारचीनी मैदे और आंतों के अमराज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और इसमें जो चीज़ें मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वही चीज़ें हैं जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं। कोई इसमें महंगी चीज़ नहीं है। आप ये सिर्फ 5 मिनट में ये कहवा बना के आप भी पिया करें और बच्चों को भी पिलाएं। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ये आज मैं आपको कहवे की रेसिपी देने लगा हूँ। आप ये 1 मरतबा मेरे तरीके से ये बना के पीना है। ये पूरे जिस्म में सुख और चैन पैदा कर देने वाला कहवा है जी। मुझे पकाते हुए 5 से 6 मिनट हो गए हैं और ये कहवा हमारा बेहतरीन तैयारी के मरहले में आ चुका है। इसमें 3 कप मैंने पानी डाला था और ये पक के 2 कप ये रह गया है। अब ये चूल्हे की फ्लेम को 1 मरतबा मैं हल्का कर दूंगा। अब इसमें मैं 2 टेबल स्पून ये देसी शक्कर है मेरे पास, ये मैं डालूंगा। जो शुगर के मरीज़ हैं तो वो शक्कर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना चीनी का इस्तेमाल करेंगे। चीनी तो आपने किसी सूरत डालनी नहीं है। शक्कर का इस्तेमाल करें या इसमें आप मिश्री का इस्तेमाल करें। अगर आप दोनों चीज़ें भी नहीं डालना चाहते तो फिर भी बहुत ही ज़बरदस्त ये कहवा रहेगा। कहवा मैं आपको कप में डाल के भी चेक करवाता हूँ। आप ये पिएँ, ये पूरे जिस्म में सुख और चैन पैदा कर देने वाला कहवा है और मुझे यकीन है कि आज से पहले आपने इस तरीके से कभी भी कहवा नहीं बनाया होगा। और आखिर में आधा लेमू है, इसका रस इसमें निचोड़ दूंगा।
लेमन का जूस निचोड़ दिया है। आप ये ज़रूर लेमन का इस्तेमाल कीजिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा अफादियत है। ये आज के ताकतवर और जानदार कहवे को कप में डाल के बिल्कुल करीब से आपको चेक करवा रहा हूँ। आप ये कहवा मेरे तरीके से बना के पिएगा, इंशाल्लाह आप कहेंगे कि वाकई सना चीज़ ने कोई रेसिपी दी है। आप इसे दोपहर के खाने के बाद, शाम को खाने के बाद, 1 घंटा सिर्फ खाने के बाद आपने थोड़ा सा वक्फा करना है। 1 घंटे के बाद आपने ये 1 कप पी लेना है। अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ जो घंटी का बटन है उसे आप लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। अब अपने भाई तारिक को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।